महिला की एक छींक की वजह से हुआ 26 लाख का नुकसान। दुनिया भर में तबाही मचाने वाला कोरोना वायरस महामारी बन चुका है, जिसमें कई तरह के एहतियात बरते जा रहे हैं और सभी को सावधानी बरतने की सलाह दी जा रही है। कोरोना का खौफ कुछ इस तरह है कि लोग किसी भी दूसरे के छींकने पर उससे कई मीटर की दूरी बना लेते हैं। ऐसा ही कुछ देखने को मिलता है अमेरिका के पेंसिल्वेनिया में, जहां एक महिला ने सुपरमार्केट के अंदर छींक दिया, जिसके बाद एहतियात सारा सामान सुपरमार्केट से बाहर फेंक दिया गया। बाहर फेंके गए सामान की कीमत $35,000 यानी करीब 26 लाख रुपए है। सुपरमार्केट के अंदर काम करने वाले कर्मचारी ने बताया कि महिला जैसे ही सुपरमार्केट में घुसी और बेकरी प्रोडक्ट्स के ऊपर पहुंचते ही उसने छींकना शुरू कर दिया। वह मीट और किराने का सामान रखा हुआ था। कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए तुरंत पूरे सामान को सुपरमार्केट से बाहर फेंक दिया। सुपरमार्केट के कर्मचारी ने बताया कि पूरे सामान को इसलिए फेंक दिया गया ताकि महिला अगर कोरोना वायरस पॉजिटिव हुई तो उस सामान के द्वारा और कोई लोग भी संक्रमित हो सकते थे। वहीं महिला के छींकने के बाद स्टोर के मालिक ने तुरंत पुलिस को फोन कर दिया, जिसके बाद उससे हिरासत में ले लिया गया। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक महिला ने जानबूझकर ऐसा किया था। बताया जा रहा है कि वो कोरोना पॉजिटिव नहीं थी, फिर भी एहतियात के तौर पर उसकी जांच की गई। पुलिस का कहना है कि महिला पर आपराधिक मुकदमा चलाया जाएगा। वहीं घटना के बाद सुपरमार्केट की अच्छे से सफाई कराई गई ताकि खतरे की कोई संभावना न रहे। आपको बता दें कि अमेरिका में कोरोना वायरस से संक्रमित लोगों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। यहाँ अब तक 1100 से ज़्यादा लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 80,000 से ज़्यादा लोग संक्रमित हैं। न्यूयॉर्क टाइम के मुताबिक दुनिया भर में कोरोना वायरस के जितने भी मामलों की पुष्टि हुई है, उनमें सबसे ज़्यादा अमेरिका में ही है। तो कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो, कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ही रोचक वीडियो लाते रहते हैं। जय हिंद, जय भारत।